हाँ ही नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, हाय बैलेट आरो और मोर वीडियो ला देखो। आजकल वीडियो में मैं यहाँ गोठियात नहीं हो, लेकिन मैं बनात हो वीडियो बस ऐसे ही। आंगन मस्त हरा भरा, मस्त हवा चलत है वगैरह, कतका मस्त ठंडा ठंडा हवा संगवारी हो। तो आंगन तो मस्त है, एकदम हरा भरा है और सुनहरा मौसम घलो है। आज धूप बहुत निकला है, हिंदी हो गया मेरा लैंग्वेज। देखिए यहाँ पे कपड़े वगैरह सूखे हुए हैं। मैं साउंड को बाद में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और उसके बाद में बता रहा हूँ। ये देखिए फूल, हमारे आंगन का बहुत सारा फूल है, 20-25 ठो। आप लोग काउंट कर सकते हैं कितना है, काउंट करवा देता हूँ। देखो गिनते रहिएगा, भूलिएगा नहीं ना, कमेंट करके बताइएगा कितना सारा है। बीच बीच में 3 ठो, 2 ठो, जमीन पे 2 ठो, यहाँ पे भी है, यहाँ पे जमीन पे 2 ठो है और यहाँ बीच पे 3 ठो। छिपा छिपा कर फूल हैं, 2 ठो यहाँ पे। छिपा छिपा कर फूला हुआ है। और ये देखिए, फूल कितने, कमेंट करके बताइएगा जल्दी। अरे कितना मस्त, एकदम ठंडा ठंडा हवा आ रहा है, सब मस्त, एकदम आनंद ही आनंद आ रहा है। मस्त खूबसूरत मौसम है। और यहाँ पे चड्डी वड्डी सुखाए तो दोबारा नहीं दिखाऊंगा, सॉरी। देखो, अरे बाप रे, फिर से दिख गया चड्डी फड्डी। तो सॉरी भाई, नहीं दिखाऊंगा चड्डी फड्डी, और थोड़ा अच्छा नहीं लगता है ना। देखो मेरा आंगन वगैरह, मैं आंगन में ही वीडियो बनाता हूँ। और आप लोगों को पसंद आए तो लाइक वगैरह शेयर वगैरह कर दीजिएगा। अरे बाय बाय संगवारी हो, और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और नए हैं तो कमेंट सब्सक्राइब वगैरह कीजिएगा। हैं, चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।